Good morning, class, and welcome to the next lecture of Operations Management. So we were on chapter number 3 and we were discussing project planning. So I'll just start with the project planning over here. It's something we have done before. I'll just go through that quickly. Okay. So what is project planning? Project planning is basically about establishing objectives. So objectives are basically targets you want to achieve. It's also about defining the project. So basically, first you define the project and then you set the objectives. You also want to determine what kind of resources you are going to need in that process, what kind of resources you are going to need in that project. So that basically involves you have to set what are the kind of materials and what are the kind of equipment you're going to need, and also you have to determine what kind of human resources or what kind of people you are going to need to employ. And obviously when you are defining a project, a very important part of defining a project is you have to break that project down into a list of activities. So you have to basically define the different kind of activities you want to perform in a project. For example, if you're building a house, you have to list down every activity separately. Okay. All right. So the listing of activities is actually called the work breakdown structure. Okay. So work breakdown structure is nothing but listing down all the activities, and among those activities, there are some activities which are more important than others. Project organization, like I told you, the nature of a project is such that most projects are of a temporary nature, meaning that they only exist for a fixed period of time. For example, if you're working on a house and that is your main project, so if your main project is to build a house, that project is not going to last for very long. Okay, it will last from few months to a year or maybe a little longer. Similarly, if you are working on some other kind of project, maybe if you're building a bridge, that might take a bit longer, or if you work, some projects can last many years as well. Okay, so it depends what kind of project you're working on. Okay. So sometimes when you're developing a new software, that can take a long time, or whenever you are developing a new technology, these kind of projects, they can take a long time. They can last several years. Okay, but still, all projects are of a temporary nature. They will not exist for a very long period of time. They will, let's say, if I start a project today, it will come to an end after maybe a few months or after a few years. So it is temporary. And another important aspect of project is that it uses specialists from the entire company. So we are going to be using people, or we are going to be employing people from different departments of the company. For example, we will be employing people from the marketing department, we will be employing people from the finance department, and so on. And a project is headed by a project manager. Project manager is the head of the project, and it is the responsibility of the project manager to coordinate all the activities, basically, which means all the activities which are involved in a project. The project manager has to ensure that all those activities are performed, and the project manager has to ensure that if there any kind of coordination is required, those activities have to be coordinated, meaning that if one activity is required to do another activity, for example, if you require money, if you require extra money to maybe build a new building in a project, then there has to be coordination between the two activities. So basically, that's a coordination between two different departments. So there has to be coordination between finance department and probably the operations department. And you have several examples of such coordinations in project management. Okay, so whenever you're working on a project, you often need to coordinate. So a lot of coordination is required.
So this is an example of this is an example of organization and project. It basically lists on what kind of people can be involved in a project and what is the relationship between the different departments. So it's basically just like any hierarchy. Okay, it's the hierarchy of any normal company. And so in a typical company, you have the president at the top, then you have human resources department, marketing department, finance, design department, okay. And you have the production department. So these are the typical departments you will find in any organization. But some departments like quality management and production, they are only specific to certain types of organizations. For example, you will not find a quality management department or a production department in every organization, but in most manufacturing businesses, you will have the production and quality management department. Again, by manufacturing businesses, we mean any business which is involved in the business of making products. For example, if in most factories which basically make products, you will find things like production department, quality management. So. Okay, and the most important part of any project is basically the project manager. He is the head of all. He is the head of the entire project. Okay. And under the project manager, you will have engineers, mechanical engineer, test engineer, and you will have the different technicians who are working, and if you have any laborers, they will also be working under the project manager. And certainly you also have depending on what is the nature of the project, so basically you will have engineers working under the project, and you will have different kinds of engineers. So depending on what kind of project it is, it can be electrical engineers, computer engineers. So a project, the organization of a project, the way a project is organized, it works best when work can be defined with a specific goal and deadline. So it is very important whenever you are working on a project that you specifically define the goal and the deadlines. So like we said, we have to define the objectives of a project at the very beginning. But we don't only have to define the objectives or the goals, but we also have to set deadlines. So basically we have to set a deadline for every activity. Means that we have to define how much time it is going to take to complete the project. And obviously there are different activities in a project, so you have to set a deadline separately for every activity. Okay. And you need project organization mostly in cases of projects which are new to the company, like projects on which the company has not worked before. So these kind of projects are unfamiliar to the existing organization. And often in projects, complex interrelated tasks are involved. Okay. So most projects involve very complex tasks. So you have to relate those tasks together, and that is where you need a project organization like this. Okay, most projects can be temporary, but still they are very important to the project. So this is an example of a matrix organization. Some projects will have this kind of an organization. Basically means the hierarchy of the organization will be like a matrix structure. Okay, so in a matrix structure, basically you have managers from different functional departments. For example, we will have managers from the marketing department working on project one. We will also have managers from the operations department working on project one. We will also have engineering managers working on project one. We also have finance managers working on project one. So similarly in project two also, we'll have people from different functional departments. Like we will have a manager from marketing, we'll have managers from operations, from engineering, and so on. So okay, so this is organization is like a matrix. Okay, so it's like a square, and it's a matrix organization. If you have studied matrices in mathematics, you have an idea what a matrix looks like. Okay.
So again, the role of project manager is very important, and it's actually one of the most important roles in any project. So a project manager is responsible to make sure that all necessary activities are finished in a perfect order and on time. Okay, he has to make sure that all necessary activities are finished on time. Okay, so time is very important. We discussed that time and cost are two of the most important constraints in any project. We have to make sure that we do not spend more than the cost of the project. कि वट एवर इज द कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, उससे ज़्यादा हमने खर्च नहीं करना. एंड वो जो भी हमने डेडलाइंस सेट की है टू कम्प्लीट दैट प्रोजेक्ट, वी हैव टू इंश्योर दैट वी कम्प्लीट दैट प्रोजेक्ट विद इन दोज डेडलाइंस. यानी कि हमने हर प्रोजेक्ट को खास टाइम के अंदर पूरा करना होता है. दिस इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजर. और जो एक्टिविटीज़ हम परफॉर्म करें उन्हें जिन किस ऑर्डर में परफॉर्म करना है, दिस इज़ ऑल्सो रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजर. ठीक है, सो एक हर एक्टिविटीज़ को एक सही ऑर्डर में परफॉर्म करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. इस तरह नहीं हो सकता कि अगर आप गाड़ी बना रहे हैं तो आप पहले जो है फॉर एग्जांपल पहले आप टायर बना लें, ठीक है, उसके बाद आप जो है गाड़ी का स्टेयरिंग डिज़ाइन कर लें. ठीक है, सो वी हैव टू फॉलो अ सर्टेन ऑर्डर. अपनी मर्जी से काम नहीं करना, एक ख़ास ऑर्डर के तहत चलना. अगर आप खास ऑर्डर के तहत नहीं चलेंगे तो इट्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू कंप्लीट द प्रोजेक्ट ऑन टाइम. ठीक है, बजट्स का हमने ख्याल रखना है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. बजट्स बनाए जाते हैं टू टेल कि भाई हमारे पास इतने पैसे हैं और इन पैसों के अंदर रह रहे के यू हैव टू वर्क ऑन द प्रोजेक्ट. ठीक है, यानी कि बजट के अंदर रह रहे के आपने प्रोजेक्ट की कॉस्ट को मीट करना होता है. बजटिंग इज समथिंग यू स्टडी इन अकाउंटिंग, तो उससे आपको ज़्यादा बेहतर आइडिया होगा अकाउंटिंग और बजट्स. क्वालिटी को इंश्योर करना इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. और ये आप कोई भी किसी प्रोजेक्ट पर काम करना, यू हैव टू डिलीवर अ क्वालिटी प्रोडक्ट. या किसी प्रोजेक्ट पर काम करें तो यू हैव टू इंश्योर कि क्वालिटी इज मेंटेन. That again is responsibility of the project manager, and project manager is actually the person who is responsible to give direction and in to the entire project. He is the person who receives any complaints involved or any new information. So project managers ki kuch quality ke matlab jo acha project manager hota hai uske paas kuch qualities hona zaruri hai. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल प्रोजेक्ट मैनेजर्स के लिए ज़रूरी है दैट दे आर गुड कोचेज एंड दे आर ऑल्सो गुड कम्युनिकेटर्स एंड दे आर ऑल्सो गुड ऑर्गेनाइजर्स. ठीक, तो एक अच्छे मैनेजर में जो क्वालिटीज़ होनी चाहिए वो सारी क्वालिटीज़ अच्छे प्रोजेक्ट मैनेजर में भी होनी चाहिए. ठीक है, सो दीज आर द सेम काइंड ऑफ क्वालिटीज. ठीक है, जब भी हम किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे होते हैं वी आर ऑफन इन्वॉल्व इन अ डिफरेंट काइंड ऑफ एथिकल इशूज. लाइक ब्राइबरी के इशूज हो सकते हैं, हो सकते हैं वी आर कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन द सेफ्टी स्टैंडर्ड्स एंड वी आर ऑल्सो कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन द हेल्थ ऑफ वर्कर्स. ठीक है, कंस्ट्रक्शन वर्क में आपने अक्सर देखा होगा जो वर्कर्स काम कर रहे होते हैं बिल्डिंग्स के ऊपर, ठीक है, दे आर वर्क इन अ वेरी डेंजरस इन्वायरमेंट. सिमिलरली जो माइंस के अंदर काम करते हैं, माइंस आर वेरी डीप. ठीक है, आप में से किसी ने अगर माइंस देखी हो तो यू नो दे आर वेरी डीप. और माइंस के अंदर जो लोग काम कर रहे होते हैं दे आर वर्किंग सेवरल थाउजेंड फीट बिलो द अर्थ, यानी कि जमीन से कई हज़ार फुट के नीचे काम कर रहे होते हैं. ठीक, और इसी तरह जब कंस्ट्रक्शन वर्कर हैं बास का बहुत ऊंचाई पे काम कर रहे होते हैं. ठीक है, सो उनकी सेफ्टी का ख्याल रखना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो अगर आप सेफ्टी का ख्याल नहीं रखते तो दैट इज़ अनएथिकल बेसिकली. इसी तरह इफ यू डू नॉट प्रोवाइड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन टू फॉर एग्जाम्पल योर प्रोजेक्ट मैनेजर, दैट कैन हैव वेरी बैड कॉन्सिक्वेंसेज. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट that you do provide all the necessary information, otherwise it can cost the company a lot of money and it's again unethical. So work breakdown structure की बात करते हैं. work breakdown structure क्या है, हर project के अंदर different activities involved होती हैं. So work breakdown structure basically list all types of activities which are involved in a project. ठीक है, तो सबसे पहले major activities जो perform होनी चाहिए एक project में वो list की जाएंगी.
फिर उन मेजर एक्टिविटीज़ या उन मेजर टास्क के नीचे सब टास्क होंगे, सब टास्क के नीचे फर्दर एक्टिविटीज होंगी। बेसिकली वर्क ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर इज़ डिवाइडेड टू टास्क, और टास्क फिर एक्टिविटीज़ के अंदर डिवाइड होती है। ठीक, इनमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, जस्ट हम टास्क और एक्टिविटीज़ में जस्ट वी ट्राई टू कीप अ डिफरेंस। ठीक है, तो बेसिकली टास्क जो है देर आर कलेक्शन ऑफ मैनी एक्टिविटीज़। ठीक है, और एक्टिविटी जो है हम हर एक्टिविटी को सेपरेटली लेते हैं। तो मैंने विंडोज़ की आपको एग्जाम्पल पहले दी थी। दिस इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ वर्क ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर ऑफ विंडोज़। जब विंडोज़ के ऊपर काम हो रहा था तो उसका वर्क ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से था। ठीक है, प्रोजेक्ट स्केजुलिंग का पर्पज़ क्या होता है? बेसिकली स्केजुलिंग का मकसद होता है टू शो कि डिफरेंट एक्टिविटीज़ के बीच में रिलेशनशिप क्या है। ठीक है, वी हैव टू आइडेंटिफाई कि कौन सी एक्टिविटी पहले परफॉर्म होगी और कौन सी बाद में होगी, और इसमें वी ऑल्सो हैव टू सेट रियलिस्टिक टाइम एंड कॉस्ट एस्टिमेट। सो बेसिकली हमने टाइम एंड कॉस्ट एस्टिमेट सेट करने होते हैं, एंड दैट इज दे हैव टू बी रियलिस्टिक। ठीक है, अगर भी बॉटल नेक्स इन्वॉल्व इन द प्रोजेक्ट वी हैव टू आइडेंटिफाई दोस। बॉटल नेक्स आर बेसिकली हिंड्रेंसेस। ठीक है, किसी तरह की कोई हिंड्रेंस अगर हो प्रोजेक्ट के अंदर, किसी तरह की रुकावट हो प्रोजेक्ट के अंदर, तो उसको हम कहते हैं बॉटल नेक्स। ठीक है, बॉटल नेक्स आर अगेन हिंड्रेंस, या जिसको हम उर्दू में रुकावट कहते हैं। स्केजुलिंग इज़ वन पार्ट ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजर और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, और स्केजुलिंग टेक्निक्स बेसिकली इंश्योर दैट ऑल एक्टिविटीज़ आर प्लान्ड। यानी कि आपने कोई एक्टिविटी सिर्फ परफॉर्म नहीं करनी, कि मतलब जब आपका दिल किया काम कर लिया जब। ठीक है, हर एक्टिविटी को आपने पहले से प्लान करना फिर परफॉर्म करना, और एक्टिविटीज़ का ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, और एक्टिविटी कितने टाइम में आपने परफॉर्म करनी है उसका रिकॉर्ड रखना, और उस टाइम डेडलाइन को मीट करना इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। ठीक है, कुछ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टेक्निक्स होती है, उस तरह गांट चार्ट है, क्रिटिकल पाथ मेथड है, प्रोग्राम एवेल्यूशन रिव्यू टेक्निक है। ठीक है, सो वी विल नॉट बी टॉकिंग अबाउट पर्ट, यानी प्रोग्राम एवेल्यूशन रिव्यू टेक्निक की ज़्यादा बात नहीं करेंगे। वी विल ओनली टॉक अबाउट गांट चार्ट्स एंड क्रिटिकल पाथ मेथड, CPM, जिसको शॉर्ट में CPM कहते हैं। सो दिस इज अ सिंपल एग्जाम्पल ऑफ अ गांट चार्ट। ठीक है, तो आपके पास बेसिकली इट्स डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स। आपके लेफ्ट हैंड साइड पे यू हैव द डिफरेंट टास्क, आप कह सकते हैं डिफरेंट टास्क टू बी परफॉर्म। ठीक है, और ऑन द राइट हैंड साइड यू हैव टाइम। ठीक है, तो ऊपर जो है टाइम है, और लेफ्ट साइड पे वहाँ पर डिफरेंट टास्क है। ठीक है, तो डिज़ाइन की जो टास्क है उसके ऊपर कितना हमने टाइम लगाना है। ठीक है, दिस बार एक्चुअली शोज के डिज़ाइन की टास्क के ऊपर हमने कितना टाइम लगाना है। सिमिलरली जब हम प्रोटोटाइप बना रहे हैं, प्रोटोटाइप होता है फॉर एग्जांपल आप गाड़ी बनाते हैं। ठीक है, कोई नई गाड़ी आप डिज़ाइन कर रहे हैं। ठीक है, तो एक्चुअल गाड़ी बनाने से पहले यू विल मेक अ प्रोटोटाइप। प्रोटोटाइप इज बेसिकली इट्स अ रेप्लिका ऑफ द ओरिजिनल प्रोजेक्ट। ठीक है, इसी तरह कि आपने अगर कोई नई गाड़ी डिज़ाइन की है, तो उस गाड़ी को मैन्युफैक्चर करने से पहले आप उसका एक रेप्लिका सा बनाएंगे। ठीक है, दैट इज़ कॉल्ड अ प्रोटोटाइप। ठीक है, प्रोटोटाइप का मकसद होता है उसको आप मार्केट में बेचते नहीं हैं, आप उसको इसलिए बनाते हैं ताकि पता लगा सकेंगे वो प्रोडक्ट असल में काम भी करेगा। ठीक है, तो अगर प्रोटोटाइप के अंदर कोई फॉल्ट्स वगैरह हों तो आपको वो नज़र आ जाती है। ठीक है, तो फिर आपको फॉल्ट्स ठीक करके एक्चुअल प्रोडक्ट बनाना होता है। ठीक है, प्रोटोटाइप का अगेन पर्पज़ होता है हम एक पहले एक रेप्लिका सा बनाते हैं, यानी कि हम एक उस प्रोडक्ट को पहले बनाते हैं अपनी कंपनी लेवल पर, उसको हम टेस्ट वगैरह करते हैं, देखते हैं उसमें कोई फॉल्ट्स वगैरह नहीं। ठीक है, सो दैट इज़ द बेसिक पर्पज ऑफ प्रोटोटाइप। सो प्रोटोटाइप बनाने में कितना टाइम लगेगा, यू कैन सी फ्रॉम हियर। टेस्टिंग होती है जो मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन, फॉर एग्जांपल फैक्ट्री में कोई प्रोडक्ट बनता है उसको टेस्ट भी किया जाता है। ठीक है, सो बेसिकली आप पहले एक प्रोडक्ट को डिज़ाइन करते हैं, उसका डिज़ाइन बनाते हैं पेपर के ऊपर। ठीक है, फिर आप उसका प्रोटोटाइप बनाते हैं। प्रोटोटाइप इज़ अ फिजिकल प्रोडक्ट,
उस प्रोटोटाइप को आप टेस्ट करते हैं कि वो मतलब आपकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक काम भी करता है, ठीक है, उसमें कोई फॉल्ट वगैरह तो नहीं है। टेस्टिंग का मकसद ये होता है कि आप बेसिकली प्रोटोटाइप को टेस्ट करते हैं, और उस प्रोटोटाइप में कोई फॉल्ट वगैरह हो तो वो टेस्टिंग के दौरान आपको पता लग जाता है। फॉर एग्जाम्पल आपने टोयोटा की नई गाड़ी बनानी है एंड आपका प्लान है कि आपने इस तरह की गाड़ी बनानी है जो 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर चल सके, ठीक, तो आप डिज़ाइन तो बना लेते हैं, आपके माइंड में होगा कि ये गाड़ी 300 किलोमीटर की रफ्तार पर चल सकती है, लेकिन उसको टेस्ट भी करना है आप। तो तरीका है आप एक प्रोटोटाइप से बनाएंगे, ठीक है, गाड़ी बनाएंगे जिसको आपने बेचना नहीं है, वो प्रोटोटाइप होगी, उसको फिर आप टेस्ट करेंगे 300 पर चला के देखेंगे कि वाकई 300 तक जाती भी है गाड़ी की। फिर टेस्टिंग में आप रिवाइज करते हैं, ठीक है, एंड रिवाइज करने के बाद यानी कि टेस्ट करते हैं और फाइंड अगर देर एनी फॉल्ट्स व्हिच एग्जिस्ट, टेस्टिंग के दौरान आपको पता लग जाता है कि प्रोडक्ट में कोई खराबी या कोई फॉल्ट्स है, ठीक है, फिर उन फॉल्ट्स को आप ठीक करते हैं ड्यूरिंग रिविजन स्टेज, फिर फाइनली आप उस प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। सो यू हैव दिस 1, 2, 3, 4, 5 टास्क है और इनकम स्टेजेस भी कह सकते हैं, ठीक है। पहली जो टास्क है डिज़ाइन, इसमें सबसे ज़्यादा टाइम लग रहा है, लेकिन सी बार सबसे लंबी है, ठीक है। प्रोटोटाइप की बार थोड़ी छोटी है, इस पर कम टाइम लग रहा है। टेस्ट की जो बार है वो अगेन काफ़ी लंबी है, इस पर ज़्यादा टाइम लग रहा है। अगेन रिवाइज की जो बार है थोड़ी सी और लंबी है, विच मीन्स इट्स गोइंग टू टेक मोर टाइम देन टेस्ट। प्रोडक्शन की बार लंबी है, सो इट्स गोइंग टू टेक मोर टाइम देन रिवाइज और टेस्ट। ठीक है, तो यहाँ पे एयरलाइन की एग्जांपल दी हुई है, एक एयरलाइन का गांट चार्ट उन्होंने बनाया हुआ है, ठीक है, एयरलाइन का नाम है डेल्टा जेट, ठीक है। तो डिफरेंट एक्टिविटीज़ जो परफॉर्म हो रही है यहाँ पे, दे आर ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। तो एक्टिविटीज़ क्या परफॉर्म हो रही है, सो दे आर बेसिकली आपकी लेफ्ट हैंड साइड पे यू हैव टास्क, ठीक है, और टास्क से रिलेटेड एक्टिविटीज आर ऑन द राइट हैंड साइड, ठीक है। सो ऑन द लेफ्ट हैंड साइड यू हैव डिफरेंट टास्क, टास्क क्या परफॉर्म हो रही है इन द बिजनेस ऑफ एयरलाइन, ठीक है। आप जब किसी जहाज पे कोई पैसेंजर जाता ट्रैवल करता है, जब वो एयरपोर्ट जाता है जहाज पे चढ़ने से पहले, ठीक है, बैगेज से रिलेटेड आपका बैगेज वगैरह वो चेक करवाता है, ठीक है। तो यहाँ पे वी आर टॉकिंग अबाउट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द कंपनी, ठीक है, नहीं जहाज उड़ने से पहले क्या क्या सारी तैयारियाँ करता है, ठीक है। सबसे पहली तैयारी बैगेज की है, यानी कि वो लोगों के बैगेज वगैरह रखवाता है, फिर फ्यूलिंग या फ्यूल भरवाता है, कार्गो एंड मेल रखवाता है या उसको ऑफलोड करता है, ठीक है। फिर गैलरी सर्विसिंग है, फिर लेवेटरी सर्विसिंग है, ठीक है, फिर ड्रिंकिंग वाटर है, फिर केबिन क्लीनिंग है, केबिन क्लीनिंग में सफाई करना केबिन्स की, कार्गो एंड मेल है, ठीक है, फिर फ्लाइट सर्विसेज हैं, फिर ऑपरेशन की बैगेज, ठीक है। तो जैसे पहली टास्क के बैगेज में बेसिकली क्या कर रहा है, कंटेनर को ऑफ लोड कर रहा है, यानी कि दिस इज टॉकिंग कि जहाज जब लैंड कर गया, ठीक है, तो वो जो है बैगेज का कंटेनर होता है उसको सबसे पहले वो उतारता है, ठीक है। सो दीज टास्क आर रिलेटेड टू अ प्लेन विच हैज़ लैंडेड ऑन द एयरपोर्ट, ठीक है। जहाज जब लैंड कर जाता है सबसे पहले बैगेज का काम है, बैगेज में क्या है कंटेनर को ऑफ लोड करना, फिर फ्यूलिंग की एक्टिविटी परफॉर्म करनी है, पंपिंग फ्यूल पंप करना है, इंजन इंजेक्शन वाटर, ठीक है, इंजन में वाटर पंप करना है आपने, इंजेक्ट करना है। फिर कार्गो एंड मेल की एक्टिविटी है, कार्गो और मेल जो होती है मतलब जहाज में दे ऑल्सो कैरी कार्गो, ठीक है, आप जो चीज़ें बाय पोस्ट भिजवाते हैं दे आर ट्रांसपोर्टेड थ्रू एयरप्लेन्स, ठीक है। तो वो जो पोस्टेज की चीज़ें होती हैं दे आर कॉल्ड कार्गो, और वो जहाज में रखवाई जाती हैं, जहाज उसको एक शहर से दूसरे शहर तक पहुंचाते हैं अक्सर, ठीक है। तो कार्गो को ऑफलोड करते हैं, यानी कार्गो के डब्बे नीचे उतारता है। फिर गैलरी सर्विसिंग है, जो केबिन डोर होता है उसको साफ करना, उसकी सर्विसिंग होगी, लेवेटरी सर्विसिंग होगी, ठीक है, ड्रिंकिंग वाटर की लोडिंग होगी, ठीक है, अगली फ्लाइट के लिए और ड्रिंकिंग वाटर लोड करवाना जहाज में, केबिन क्लीनिंग है, फर्स्ट क्लास सेक्शन को क्लीन करना है, इकोनॉमी क्लास को, कार्गो एंड मेल है, कंटेनर बल्क लोडिंग, ठीक है, नया कार्गो जहाज में ट्रांसपोर्ट करना अगली फ्लाइट के लिए, गैलरी एंड केबिन चेक्स हैं, ठीक है। केबिन चेक्स का मकसद होता है चेक करना जहाज की लाइटें सही काम कर रही हैं,
गैली एंड गेबल केबिन चेक से, ठीक है। केबिन चेक से अगेन पर्पज़ होता है टू चेक जहाज़ की लाइटें सही काम कर रही हैं, ठीक है, सीट्स ठीक हैं एंड अदर काइंड ऑफ सफाई वगैरह का भी चेक करते हैं और एंड अदर काइंड ऑफ एक्टिविटीज़, ठीक है। उसके बाद ये रिसीव पैसेंजर्स जिन्होंने अगली फ्लाइट के लिए जहाज़ में जाना है, ठीक है। ऑपरेटिंग क्रू जो है जो ग्राउंड पे काम कर रहा होता है वो एयरक्राफ्ट को चेक करता है, उसके विंग्स वगैरह चेक करेगा, इंजन वगैरह देखेगा, टायर्स वगैरह को चेक करेगा, जो नए पैसेंजर हैं जिन्होंने अगली फ्लाइट पे जाना है उनके बैगेजेस को लोड किया जाता है, ठीक है। और फाइनली पैसेंजर्स को बोर्ड किया जाता है, यानी पैसेंजर्स जहाज़ में चढ़ते हैं और बैठ जाते हैं, फिर जहाज़ टेक ऑफ कर जाता है, ठीक है। सो दीज आर एग्जाम्पल्स ऑफ ऑल द टास्क विच आर परफॉर्म व्हेन अ एरोप्लेन लैंड्स ऑन द एयरपोर्ट, ठीक है। जब एयरपोर्ट में लैंड कर जाता है तो सारी टास्क परफॉर्म की जा रही है और उन टास्क के अगेंस्ट सारी एक्टिविटीज़, ठीक है। तो ये गांट चार्ट बेसिकली आपको बता रहा है कि किस एक्टिविटी पर ज़्यादा टाइम लग रहा है, किस पर काम लग रहा है, ठीक है। अगर आप बैगेज क्लेम की एक्टिविटी देखें तो इसका बार इज स्मॉल, कंटेनर आउटलेट लोड का बार इज अगेन इवन स्मॉलर, मीन्स इस पर टाइम कम लग रहा है। पंपिंग का आज बार है ज़्यादा, यानी इस पर टाइम ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। तो इस पर टाइम इज अबाउट बिटवीन 20 एंड 30 मिनट्स, ठीक है। इंजन इंजेक्शन पे अगेन कम टाइम लग रहा है, बिटवीन 30 एंड 40 मिनट्स, ठीक है। कंटेनर ऑफ लोड पे अगेन टाइम कम लग रहा है, ठीक है। सो टाइम इज एक्चुअली गिवन ऑन द दिस एक्सेस, ठीक है, इस पर दिया हुआ है। सो दिस बार दिस बार एक्चुअली शो द टाइम इन मिनट्स, ठीक है। टोटल टाइम जहाँ से बार शुरू हो रही है जहाँ पे बार एंड हो रही है, दैट इज़ अ टोटल टाइम, ठीक है। और आप देख सकते हैं इस बार के कॉरस्पॉन्डिंग टाइम एक्सेस पे क्या टाइम है जहाँ पे शुरू हो रहा है और जहाँ पे एंड हो रहा है, तो कॉरस्पॉन्डिंग टाइम क्या है उसके हिसाब से कैलकुलेट कर, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इस बार ये जो एक्टिविटी है इट स्टार्ट समवेयर अराउंड 5 मिनट्स के टाइम पर शुरू हो रही है एंड इट इज़ एंडिंग एट टाइम ऑफ 11 मिनट्स, ठीक है। तो टोटल टाइम इट टेक्स इज अबाउट 6 मिनट्स, ठीक है। ये वाली जो एक्टिविटी है, ठीक है, इट स्टार्ट्स एट अराउंड 1 मिनट एंड इट एंड्स एट 25 मिनट्स, ठीक है। सो दिस टेक्स अबाउट 24 मिनट्स, दिस एक्टिविटी टेक्स अबाउट 24 मिनट्स, दैट्स वाई इसकी बार काफ़ी लंबी है। इसकी बार छोटी बिकॉज दिस एक्टिविटी टेक्स इट स्टार्ट्स अराउंड 29 मिनट और ख़त्म होती है 37 मिनट, तो इट टेक्स फ्यू मिनट्स ओनली। दिस एक्टिविटी अगेन इज अ लॉन्ग एक्टिविटी टेक्स सेवरल मिनट्स, दिस वन इज अगेन केबिन डोर वाली, ये भी थोड़ी सी लंबी एक्टिविटी है। एफ्ट सेंटर फॉरवर्ड, ठीक है, लेवरेटरी सर्विसिंग की जो एक्टिविटी है ये दिस इज आल्सो टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम। फिर आप इधर आ जाए फर्स्ट क्लास सेक्शन की एक्टिविटी, दिस टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम एज वेल। इकॉनमी सेक्शन की जो एक्टिविटी है केबिन क्लीनिंग में, दैट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम। और इसी तरह बाकी एक्टिविटीज़ का टाइम भी देख सकते हैं, ठीक है। सो गांट चार्ट बेसिकली टेल्स यू कि हर एक्टिविटी में कितना टाइम लग रहा है, ठीक है। सो लाइक आई सेड हर प्रोजेक्ट के हवाले से प्रोजेक्ट कंट्रोल रिपोर्ट्स तैयार की जाती है, ठीक है। प्रोजेक्ट कंट्रोल रिपोर्ट्स का बेसिकली पर्पस ये होता है टू गिव अ डिटेल्ड कॉस्ट ब्रेकडाउन फॉर ईच टास्क, ठीक है, एंड टू टेल व्हाट इज द टोटल प्रोग्राम लेबर कॉस्ट, ठीक है। कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूशन टेबल्स, कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूशन टेबल्स बेसिकली टेल व्हाट इज हाउ कॉस्ट इज डिस्ट्रीब्यूटेड, यानी कि किस एक्टिविटी में ज़्यादा काम लग रहा है, किस पर काम लग रहा है। फंक्शनल कॉस्ट भी बताती है हर फंक्शन में क्या की क्या कॉस्ट है, ठीक है। रॉ मटेरियल एक्सपेंडिचर फोरकास्ट वेरियंस रिपोर्ट्स, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यू डू इन मैनेजमेंट अकाउंटिंग, ठीक है। सो मैनेजमेंट अकाउंटिंग में जिस तरह की हम रिपोर्ट्स बनाते हैं, दोस काइंड ऑफ रिपोर्ट्स आर ऑल्सो प्रिपेयर्ड ड्यूरिंग प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, इसको हम कहते हैं प्रोजेक्ट कंट्रोल रिपोर्ट्स। दे आर नॉट एग्जैक्टली सेम थिंग, इसमें कोई डिफरेंट चीज़ें भी हैं, और ये वेरियंस रिपोर्ट्स होगी, फंक्शनल कॉस्ट एंड आवर समरीज, raw materials and expenditure forecast, ठीक है। सो दिस इज एन अकाउंटिंग एक्टिविटी, ठीक है। तो बेसिकली अगर फंक्शंस की कॉस्ट और उनका टाइम की समरीज जो होती हैं, रॉ मटेरियल एक्सपेंडिचर फोरकास्ट बताए जाते हैं, ठीक है। सो प्रोजेक्ट कंट्रोल रिपोर्ट्स में ये सारी चीज़ें होती हैं, डिटेल कॉस्ट ब्रेकडाउन है, कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूशन टेबल्स होते हैं जो डिफरेंट एक्टिविटीज़ में बताते हैं कि किस में ज़्यादा कॉस्ट लग रही है, किस में कम, यानी कि कॉस्ट की डिस्ट्रीब्यूशन क्या है। फिर रॉ मटेरियल एक्सपेंडिचर फोरकास्ट हैं, वेरियंस रिपोर्ट्स आपने अकाउंटिंग में पढ़ा हुआ है, टाइम एनालिसिस रिपोर्ट्स हैं, वर्क स्टेटस रिपोर्ट्स।
So what we are particularly concerned with is network techniques like PERT and CPM. PERT की इतनी बात नहीं करेंगे हमें, we are mainly going to talk about CPM. ठीक है, तो CPM is one of the techniques. It was developed by DuPont. DuPont was one of the workers who used to work for chemical plants. ठीक है, company उसका नाम है chemical plants. ठीक है, PERT is again a similar technique. It was developed by Booz Allen and Hamilton. They were working for the U.S. Navy on the Polaris missile project. जब वो इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे उस दौरान उन्होंने ये टेक्निक निकाली थी. इनको हम नेटवर्क टेक्निक इसलिए कहते हैं, इसमें वी शो आर रिलेशनशिप, हम डिफरेंट एक्टिविटीज के बीच में रिलेशनशिप किस तरह शो करते हैं, दैट्स फॉर्म अ नेटवर्क. ठीक है, इसको भी हम देखेंगे. सो ये जो टेक्निक्स हैं दे बेसिकली डिफरेंट रिलेशनशिप्स को आपस में ज्वाइन करती हैं. ठीक है, एक्टिविटीज के बीच में जो डिफरेंट रिलेशनशिप होती हैं उनको आपस में ज्वाइन करती हैं. एंड शो द इंटरडिपेंडेंसी, यानी कि दे शो कि डिफरेंट एक्टिविटीज आपस में एक दूसरे पे डिपेंडेंट है या नहीं. ठीक है, दे ऑल्सो गिव अ मेजर ऑफ एक्टिविटी टाइम्स ऑफ ईच एक्टिविटी. बर्ड सीपीएम में एक्टिविटी टाइम्स का थोड़ा सा फर्क होता है. ठीक है, तो आप किसी भी एक्टिविटी काम कर रहे हैं सीपीएम या पर्ड. ठीक है, यानी आप सीपीएम टेक्निक यूज करें या पर्ड टेक्निक यूज करें, तो यू हैव टू परफॉर्म दीज सिक्स स्टेप्स इन बोथ ऑफ दीज एक्टिविटीज. ठीक है, हम ज्यादा सीपीएम से कंसर्न है. सो व्हेन यू वर्किंग ऑन सीपीएम, सीपीएम स्टैंड्स फॉर क्रिटिकल पाथ मेथड. ठीक है, सो सीपीएम पे जब सीपीएम टेक्निक जब यूज कर रहे होते हैं, यू हैव टू डिफाइन द प्रोजेक्ट एंड प्रिपेयर वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर. सो किसी भी टेक्निक को यूज करने से पहले यू हैव टू प्रिपेयर द वर्क ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर, यानी कि आपने हर एक्टिविटी को अलग से लिस्ट डाउन करना है और हर टास्क को लिस्ट करना है और उसके कॉरस्पॉन्डिंग एक्टिविटीज को लिस्ट डाउन करना है. देन यू हैव टू डेवलप द रिलेशन. आपने हर एक्टिविटी को लिस्ट डाउन कर दिया, फिर उसके बीच में रिलेशनशिप आपने बतानी है, यानी आपने बताना है कि कौन सी एक्टिविटी पहले परफॉर्म हो रही है, कौन सी बाद में परफॉर्म हो रही है. ठीक है, फिर इन रिलेशनशिप्स को आप जोड़ते हैं इन द फॉर्म ऑफ अ डायग्राम. देन यू असाइन टाइम और कॉस्ट एस्टिमेट्स फॉर ईच एक्टिविटी, यानी कि आपने बताना है कि हर एक्टिविटी में कितना टाइम लग रहा है और उसकी कॉस्ट कितनी है. देन यू हैव टू कंप्यूट द लॉन्गेस्ट टाइम पाथ थ्रू द नेटवर्क, दिस इज कॉल्ड द क्रिटिकल पाथ. एंड यू यूज दैट नेटवर्क टू हेल्प प्लान स्केड्यूल मॉनिटर एंड कंट्रोल द प्रोजेक्ट. उसी नेटवर्क को आप यूज करते हैं टू प्लान योर प्रोजेक्ट और अपनी प्रोजेक्ट स्केड्यूलिंग के लिए, और इफ यू वॉन्ट टू मेक एनी चेंजेस तो उसको मॉनिटर करने के लिए. ठीक है, पर्ड एंड सी पी एम आर वेरी वेरी यूजफुल टेक्निक्स यूज इन ऑपरेशन मैनेजमेंट. ठीक है, सो दे बेसिकली आंसर क्वेश्चन लाइक वेन विल द एंटायर प्रोजेक्ट बी कम्प्लीटेड, वट आर द क्रिटिकल एक्टिविटीज. मैंने आपको बताया था हर प्रोजेक्ट में कुछ एक्टिविटीज होती हैं विच आर मोर इम्पॉर्टेंट देन अदर्स. जो वो जो मोर इम्पॉर्टेंट एक्टिविटीज उनको हम कहते हैं क्रिटिकल एक्टिविटीज. इसके अलावा यू हैव सम नॉन क्रिटिकल एक्टिविटीज, ये वो एक्टिविटीज होती हैं जो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती. And we also, these techniques also give us a probability that the project will be completed by a specific date. ठीक है, हम जब किसी project पे काम कर रहे होते हैं तो we do have to have something in mind. We have to have an idea whether we can complete a project by a certain deadline or not. ठीक है, फिर अपने पार्ट या सीपीएम स्केड्यूल के मुताबिक वी डिसाइड वेदर द प्रोजेक्ट इज ऑन स्केड्यूल, यानी कि हमारा प्रोजेक्ट हमारे प्लानिंग के मुताबिक चल रहा है. प्रोजेक्ट पे जो कॉस्ट का खर्चा है इट अकॉर्डिंग टू आवर बजट, आर देयर इनफ रिसोर्सेज, हमारे पास इनफ रिसोर्सेज हैं टू फिनिश द प्रोजेक्ट ऑन टाइम. अगर हमें प्रोजेक्ट थोड़ा जल्दी ख़त्म करना हो तो हाउ वी कैन अकॉम्प्लिश दिस. सो यू कैन आंसर ऑल दीज क्वेश्चंस यूजिंग दीज टेक्निक्स. अच्छा, सी पी एम या पर्ट की तो बात नहीं कर रहे, सी पी एम की बात कर लेते हैं. ठीक है, सी पी एम पे काम करने से पहले या सी पी एम टेक्निक यूज करने से पहले तो सबसे पहला काम जो हम करते हैं वो हम एक तो पहला काम करते हैं वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर बनाते हैं. वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर बनाने के बाद जो हमने दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट काम करना है वो हमने नोड डायग्राम्स बनाने. ठीक है, इनको हम नेटवर्क डायग्राम्स भी कहते हैं. ठीक है, सो वी हैव टू मेक दिस नेटवर्क डायग्राम्स.
सीपीएम में सबसे पहला काम जो है, अगर आपके पास वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर पहले से बना हुआ है, सबसे पहला काम आपने जो करना है इन सीपीएम इज टू डेवलप अ नेटवर्क डायग्राम लाइक दिस। तो इन डायग्राम्स को हम कहते हैं एक्टिविटी और नोड डायग्राम्स। एक्टिविटी और नोड डायग्राम क्या होता है, इट्स वेरी सिंपल। पहला डायग्राम देखिए, फर्स्ट डायग्राम इज टेलिंग यू कि सबसे पहली एक्टिविटी परफॉर्म हो रही है, दैट इज एक्टिविटी ए। एक्टिविटी ए के बाद जो एक्टिविटी आ रही है दैट इज एक्टिविटी बी। एक्टिविटी बी के पास जो जो एक्टिविटी आ रही है दैट इज एक्टिविटी सी। ठीक है, सेकंड नेटवर्क डायग्राम को देख लें। ठीक है, सेकंड नेटवर्क डायग्राम शोज के बिफोर एक्टिविटी सी कैन बी परफॉर्म्ड यू हैव टू परफॉर्म एक्टिविटी ए एंड एक्टिविटी बी। ठीक है, एक्टिविटी ए एंड एक्टिविटी बी के बीच में कोई रिलेशनशिप नहीं, दे आर इंडिपेंडेंट, बट एक्टिविटी सी इज डिपेंडेंट ऑन बोथ एक्टिविटी ए एंड एक्टिविटी बी। पार्ट सी को देख लें। पार्ट सी टेल्स के बोथ एक्टिविटी बी एंड एक्टिविटी सी आर डिपेंडेंट ऑन एक्टिविटी ए, यानी कि एक्टिविटी बी परफॉर्म करने से पहले वी हैव टू परफॉर्म एक्टिविटी ए, सिमिलरली एक्टिविटी सी परफॉर्म करने से पहले वी हैव टू परफॉर्म एक्टिविटी ए। ठीक है, एक और तरीका यूज होता है, इसको हम कहते हैं एक्टिविटी ऑन एरो। दिस इज मोर कॉमन यूज इन द टेक्निक कॉल्ड वर्ड। दिस इज ऑल्सो अ नेटवर्क डायग्राम। ठीक है, ये भी आपको ये बता रहा है कि ए सबसे पहले होता है, फिर बी, फिर सी एंड सो ऑन। ठीक है, सो दिस डायग्राम इज ऑल्सो टेलिंग दैट ए एंड बी शुड बी कम्प्लीटेड फर्स्ट एंड ए एंड बी आर फॉलोड बाई टास्क सी। ठीक है, या एक्टिविटी सी। ठीक है, दिस ऑल्सो अगेन टेल्स यू दैट ए इज द फर्स्ट एक्टिविटी यू हैव टू परफॉर्म एंड इट इज फॉलोड बाई एक्टिविटी बी और एक्टिविटी सी। ठीक है, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, इसको देखते हैं। ठीक है, दिस इज ऑल्सो नेटवर्क डायग्राम। ये बेसिकली अब क्या बता रहा है कि सबसे पहले एक्टिविटी जो परफॉर्म होनी है दैट इज एक्टिविटी ए एंड एक्टिविटी बी। ठीक है, पहले आप एक्टिविटी ए परफॉर्म करेंगे, उसके बाद यू कैन परफॉर्म एक्टिविटी, पहले ए एक्टिविटी परफॉर्म करनी है, देन यू हैव टू परफॉर्म एक्टिविटी बी। ठीक है, ए और बी हो जाए, उसके बाद यू कैन परफॉर्म एक्टिविटी सी एंड एक्टिविटी डी। ठीक है, तो एक्टिविटी सी शुरू करने से पहले इट इज इम्पॉर्टेंट दैट यू परफॉर्म बोथ एक्टिविटी ए एंड एक्टिविटी बी। सिमिलरली एक्टिविटी डी परफॉर्म करने से पहले यू हैव टू परफॉर्म बोथ एक्टिविटी बी एंड एक्टिविटी ए। ठीक है, सो बेसिकली एक्टिविटी सी इज डिपेंडेंट ऑन बोथ ए एंड बी, यानी कि ए एंड बी पहले होंगी उसके बाद सी होगा। डी इज ऑल्सो डिपेंडेंट ऑन बोथ ए एंड बी, यानी कि ए एंड बी पहले होंगी देन एक्टिविटी डी कैन परफॉर्म। ठीक है, फिर एक्टिविटी ई पे आ जाते हैं। एक्टिविटी ई इज अगेन सबसे पहले वी हैव टू परफॉर्म एक्टिविटी ए एंड बी, ए एंड बी परफॉर्म होंगी तो फिर सी परफॉर्म होगी। ठीक है, बट अगर सिर्फ एक्टिविटी बी भी परफॉर्म हो जाता है वी कैन परफॉर्म एक्टिविटी डी। ठीक है, एक्टिविटी डी इज नॉट डिपेंडेंट ऑन, सो पहले बी परफॉर्म होगी फिर एक्टिविटी सी परफॉर्म होगी फिर एक्टिविटी डी। सिमिलरली पहले सी से पहले एक्टिविटी ए और बी दोनों करना जरूरी है। ठीक है, इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज यू हैव टू रियलाइज दिस के यू कैन नॉट परफॉर्म एक्टिविटी सी बिफोर एक्टिविटी बी एंड ए आर कम्प्लीटेड। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट समझना ज़रूरी है कि जब भी हम नेटवर्क डायग्राम्स की बात करते हैं तो जो अगली एक्टिविटी होती है, अगली एक्टिविटी तभी परफॉर्म हो सकती है जब पिछली एक्टिविटी कम्प्लीट हो जाए। ठीक है, इस तरह नहीं कर सकते कि हमारी एक्टिविटी ए इनकम्प्लीट हो और मैं एक्टिविटी सी पे काम करना शुरू करूँ। पिछली एक्टिविटी कम्प्लीट होती है तो वी स्टार्ट वर्किंग ऑन द नेक्स्ट वन। ठीक है, इसी तरह अगर इस चार्ट को देख लें तो एक्टिविटी ए पहले आ रही है, एक्टिविटी बी पहले आ रही है, फिर सी आ रही है। ठीक है, सी के बाद एक्टिविटी डी ए आ रही है। ठीक है, सो पहले ए एंड बी परफॉर्म हो रही है, उसके बाद सी एंड डी परफॉर्म हो रही है बेसिकली। ठीक है, इसको देखें तो इसमें है कि बी एंड सी कैन नॉट बिगिन अंटिल ए इज कंप्लीटेड। सो बोथ एक्टिविटी बी के लिए और एक्टिविटी सी के लिए सबसे पहले एक्टिविटी ए का कंप्लीट होना जरूरी है। डी कैन नॉट बिगिन अंटिल बोथ बी एंड सी आर कंप्लीटेड। एक्टिविटी डी उस वक्त तक परफॉर्म नहीं की जा सकती जब तक बी ना परफॉर्म हो और सी ना परफॉर्म हो, और जाहिर है बी परफॉर्म करने के लिए ए पहले परफॉर्म करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, यहाँ पे हमने एक डमी एक्टिविटी इंट्रोड्यूस की है, इसको भी हम छोड़ देते हैं, वील टॉक अबाउट द लेटर। जस्ट कॉन्सेंट्रेट ऑन दिस वन।
तो ये कंपनी, इसका नाम है मिलवॉकी पेपर मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है। इसकी उसने एक्टिविटीज लिस्ट डाउन की हुई है। दिस इज बेसिकली द वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर ऑफ द कंपनी कॉल्ड मिलवॉकी पेपर मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है। आई जस्ट वांट यू टू हैव अ लुक एट दिस फॉर अ टाइम, इसको थोड़ा सा देखें पर डिस्कस करें। Okay, so these are all the activities which are involved in this company. So basically, this is a paper manufacturing company. ठीक है, paper बनाती है और दूसरे कुछ frames वगैरह बनाती है, ठीक है। इसमें सबसे पहले activity involved है, that is build internal components. That is activity है, ठीक है। Activity में दे build some components जो बाद में use होते हैं बाकी चीज़ें बनाने में। इसके अलावा आपने roof activity B is they modify roof and floor. तो छत है फैक्ट्री का, फ्लोर उसको थोड़ा चेंज करते हैं। एक्टिविटी सी इज द कंस्ट्रक्ट कलेक्शन स्टैक। कलेक्शन स्टैक इज लाइक अ कह सकते हैं इट्स लाइक अ बिग बॉक्स जिसमें डिफरेंट चीज़ें कलेक्ट की जाती हैं, ठीक है। देन दे पोर कॉन्क्रीट एंड इंस्टॉल फ्रेम। कॉन्क्रीट आई थिंक आपको पता है, आपने कभी घर वगैरह बनते देखे हो या सड़क बनते देखे हो, तो उसके ऊपर गर्म सा लिक्विड डालते हैं सड़कों के ऊपर खासतौर पर, ठीक है। तो उसको दैट्स एन एग्जाम्पल ऑफ कॉन्क्रीट। फुटपाथ बनाने वगैरह के लिए भी आप कॉन्क्रीट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। सो इट्स लाइक अ वार्म लिक्विड, ठीक है। दे पोर कॉन्क्रीट एंड इंस्टॉल फ्रेम्स, ठीक है। देन दे बिल्ड अ हाई टेम्परेचर बर्नर, ठीक है। हाई टेम्परेचर बर्नर वो होता है जहाँ पे चीज़ों को बर्न किया जाता है, ठीक है। बर्नर फैक्ट्रीज में बर्नर एक इट्स लाइक इक्विपमेंट जिसमें चीज़ों को बर्न किया जाता है, ठीक है। तो काफ़ी बड़े बड़े बर्नर्स होते हैं, आपके घर में हीटर्स होते हैं, आप हीटर में कोई चीज़ जला भी सकते हैं, ठीक है। आपके किचन में भी बर्नर्स होते हैं, ठीक है, आप चीज़ों को गर्म करते हैं। बट फैक्ट्रीज में बहुत बड़े बड़े बर्नर्स होते हैं जहाँ चीज़ों को गर्म किया जाता है, ठीक है। देन यू इंस्टॉल पोल्यूशन एक्टिविटी एफ इज इंस्टॉलिंग पोल्यूशन कंट्रोल सिस्टम, ठीक है। पोल्यूशन कंट्रोल के लिए एक सिस्टम इंस्टॉल करते हैं। देन यू इंस्टॉल एयर पोल्यूशन डिवाइस, एयर पोल्यूशन को रोकने के लिए इंस्टॉल अ डिवाइस। देन यू इंस्पेक्ट एंड टेस्ट, ठीक है।
फिर जब आप चीज़ बना लेते हैं, फाइनल एक्टिविटी होती है, आप इसको इंस्पेक्ट करते हैं, टेस्ट करते हैं, ठीक है, ठीक है. सो इम्पॉर्टेंट थिंग ओवर हियर इज़ एक्टिविटी सी परफॉर्म करने से पहले ज़रूरी है दैट वी परफॉर्म एक्टिविटी है, ठीक है. एक्टिविटी डी परफॉर्म करने से पहले ज़रूरी है दैट वी परफॉर्म ए एंड बी, ठीक है. एक्टिविटी ई परफॉर्म करने से पहले वी हैव टू परफॉर्म एक्टिविटी सी, ठीक है. दिस इज़ कॉल्ड इमीडिएट प्रेडिसेसर्स, ठीक है. इमीडिएट प्रेडिसेसर्स का मतलब होता है द वर्ड प्रेडिसेसर बेसिकली मीन्स उससे पहले, ठीक है. प्रेडिसेसर मीन्स उससे पहले, यानी एक्टिविटी ए से पहले कौन सी एक्टिविटी है, एक्टिविटी बी से पहले कौन सी, ठीक है. इन दिस केस एक्टिविटी सी का प्रेडिसेसर है एक्टिविटी ए, एक्टिविटी डी का प्रेडिसेसर इज एक्टिविटी ए एंड बी, ई का प्रेडिसेसर इज सी, एफ का इज सी एंड डी, जी का इज ई, एच का इज एफ एंड जी, ठीक है. तो यानी जी परफॉर्म करने से पहले वी हैव टू परफॉर्म ई, एंड एज परफॉर्म करने से पहले वी हैव टू परफॉर्म एंड कंप्लीट एफ एंड जी, ठीक है. सिमिलरली एफ परफॉर्म करने से पहले वी हैव टू परफॉर्म सी एंड डी एंड कंप्लीट दोस. तो इसका अगर हम नेटवर्क डायग्राम बनाएं तो कुछ इस तरह बनता है. फर्स्ट वन इज स्टार्ट एक्टिविटी, दिस इज लाइक अ डमी एक्टिविटी, ठीक है. इसको हम वैसे ही बीच में फिट कर देते हैं, इट डज नॉट एक्चुअली एग्जिस्ट, ठीक है. तो ए इज इज द फर्स्ट एक्टिविटी विच वी आर परफॉर्मिंग, दैट इज बिल्डिंग इंटरनल कॉम्पोनेंट्स. बी इज द सेकेंड एक्टिविटी विच वी आर परफॉर्मिंग, ठीक है. तो ए के बाद वी हैव एक्टिविटी सी है, फिर एक्टिविटी डी परफॉर्म हो रही है, तो उसके बाद वी हैव देन एक्टिविटी ई एफ जी एच, ठीक है. सो उनका नेटवर्क डायग्राम बन गया. द इम्पॉर्टेंट थिंग अबाउट दिस नेटवर्क डायग्राम इज लेट्स स्टार्ट, लेट्स गो फ्रॉम द स्टार्ट एंड वन बाय वन करते हैं. तो एक्टिविटी ए सबसे पहले परफॉर्म हो रही है, ठीक है. ए एंड बी सबसे पहले परफॉर्म, फिर ए के बाद अगली एक्टिविटी आएगी, यानी कि सी और डी आएगी, ठीक है. सो एक्टिविटी डी करने से पहले वी हैव टू कंप्लीट एक्टिविटी ए एंड बी, ठीक है. बिकॉज डी इज डिपेंडेंट ऑन बोथ ए एंड बी, यू कैन सी ए और बी की तरफ से एरो आ रहा है डी की तरफ, ठीक है. तो इस एरो का मतलब है कि इस एक्टिविटी परफॉर्म करने से पहले वी हैव टू परफॉर्म ए एंड बी, यानी कि डी कैन नॉट एग्जिस्ट विदाउट ए एंड बी, ठीक है. So D cannot exist without A and B, meaning that we have to perform A and B before we can perform D. ठीक है. Again, before performing G, we have to perform and complete C and E. Not C, बल्कि E and D. ठीक है. G perform करने से पहले we have to perform and complete E and D. ठीक है. यानी C, यानी कि activity G पे काम करने से पहले we have to make sure that we have completed activity D and E, because D or E के बगैर activity G नहीं हो सकती. Same goes for H. Before performing activity H, we have to make sure that we have completed activity F and G, because F and G के बगैर activity H नहीं हो सकती. ठीक है, वही डायग्राम है. इन्होंने आगे वो एक्टिविटीज का नाम लिख दिया. पहली है एक्टिविटी ए, बिल्ड इंटरनल कॉम्पोनेंट्स, ठीक है. एंड देन एक्टिविटी बी इज मॉडिफाई रूफ. फिर एक्टिविटी सी आ जाती है कंस्ट्रक्ट स्टैक, ठीक है. फिर एक्टिविटी डी आ जाती है पोर कॉन्क्रीट इंस्टॉल फ्रेम. फिर एक्टिविटी ई है, एक्टिविटी ई इज बिल्ड द बर्नर. एक्टिविटी एफ इज इंस्टॉल कंट्रोल्स. फिर एक्टिविटी जी इज इंस्टॉल पोल्यूशन डिवाइस, ठीक है. फाइनल एक्टिविटी इंस्पेक्ट एंड टेस्ट, ठीक है. सो दिस इज अ बेटर डायग्राम, इट्स अ लॉट ईजियर टू अंडरस्टैंड, ठीक है. तो इसमें हमने ए एंड बी को इन सर्कल्स में नहीं लिखा, बल्कि इन सर्कल्स में हमने स्टेप्स लिखे हैं. फर्स्ट एक्टिविटी नंबर वन, एक्टिविटी नंबर टू, एक्टिविटी नंबर थ्री, ठीक है. या बेसिकली इनको हम स्टेप्स भी कह सकते हैं, नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री, ठीक है. सो सबसे पहले जो वी हैव टू, नंबर वन वी हैव टू डू ए एंड बी, यानी कि फर्स्ट थिंग वी हैव टू डू इज वी हैव टू परफॉर्म एक्टिविटी ए एंड बी. उसके बाद नेक्स्ट थिंग वी हैव टू डू इज वी हैव टू परफॉर्म एक्टिविटी सी, ठीक है. देन वी हैव टू परफॉर्म एक्टिविटी डी. देन वी हैव टू परफॉर्म नंबर फोर विच इज एक्टिविटी ई. देन वी हैव टू परफॉर्म देयर इज नंबर फाइव विच इज एक्टिविटी जी. फिर नंबर फाइव के बाद वी हैव टू परफॉर्म एक्टिविटी सिक्स विच इज बेसिकली एक्टिविटी एफ. फाइव के बाद वी हैव टू परफॉर्म नंबर सिक्स विच इज एक्चुअली एक्टिविटी एफ.
और सिक्स के बाद वी हैव टू परफॉर्म नंबर सेवन विच इज़ एक्चुअली एक्टिविटी एच। ठीक है, सो दिस इज एन ए, इसको हम कहते हैं ए ओ ए नेटवर्क डायग्राम। सो आई टोल्ड यू व्हाट AOA नेटवर्क डायग्राम्स बेसिकली आर। थोड़ा सा पीछे जाके इसको दोबारा देख लिया। तो हमारा बेसिकली कंसर्न विद AON है, ठीक है, एक्टिविटी एंड नोड डायग्राम। से AOA पे इतना नहीं है, ठीक है। सो AOA इज मेनली यूज फॉर BERT टेक्निक, ठीक है। बट मैंने आपको एग्जाम्पल दिखा दी, बट वी विल नॉट बी डिस्कसिंग दिस काइंड ऑफ एग्जाम्पल अगेन। तो ये पिछला था, दिस वन इज एक्चुअली AON, एक्टिविटी ऑन नोड, ठीक है। तो हम इस तरह के नोड डायग्राम्स बनाएंगे, ये थोड़े से ज़्यादा मुश्किल हैं बट स्टिल आई थिंक यू कैन मैनेज, ठीक है। ये वाला थोड़ा ज़्यादा आसान है, बट वी ओनली टॉक अबाउट दिस आफ्टर दिस, ठीक है। ठीक है, तो आपने जब एक बार नोड डायग्राम बना लिया, एक्टिविटी ऑन नोड डायग्राम, उसके बाद यू हैव टू परफॉर्म अ क्रिटिकल पाथ एनालिसिस। क्रिटिकल पाथ एनालिसिस बेसिकली क्या होता है, द क्रिटिकल पाथ इज द लॉन्गेस्ट पाथ थ्रू द नेटवर्क एंड द क्रिटिकल पाथ इज द शॉर्टेस्ट टाइम इन विच द प्रोजेक्ट कैन बी कम्प्लीटेड। सो क्रिटिकल पाथ इज बेसिकली दैट पाथ विच यू हैव टू फॉलो टू कम्प्लीट यूर प्रोजेक्ट, ठीक है। इसलिए इट्स द लॉन्गेस्ट पाथ एंड इट इज, बट एट द सेम टाइम इट इज़ दैट पाथ विच इन्वॉल्व द शॉर्टेस्ट अमाउंट ऑफ टाइम इन कम्प्लीटिंग द प्रोजेक्ट, ठीक है। यानी कि क्रिटिकल पाथ का जो फॉलो करते हैं, क्रिटिकल पाथ इज़ द लॉन्गेस्ट पाथ, लेकिन क्रिटिकल पाथ को जो आप परफॉर्म कर रहे होते हैं, उसको फॉलो कर रहे होते हैं, तो उस पाथ में सबसे कम टाइम लगता है, इट इन्वॉल्व द शॉर्टेस्ट टाइम, ठीक है। सो इम्पॉर्टेंट थिंग टू रियलाइज इज़ कि क्रिटिकल पाथ, एनी एक्टिविटीज अलॉन्ग क्रिटिकल पाथ, उन किसी भी एक्टिविटीज में डिले हो जाए, so that actually delays the entire project. So critical path activities have no slack time. इसकी हम next time बात करेंगे, what is slack time, ठीक है, अगली slide पे दिया भी हुआ है, ठीक है। ठीक है, तो आज के लिए for this lecture we'll stop here, over here. I'll just quickly go through आज हमने जो important चीज़ें की, I'll just revise that quickly. ठीक है, हमने scheduling techniques की बात की थी, purpose of project scheduling की बात की थी हमने, ठीक है। फिर हमने कुछ scheduling techniques की बात की है, ठीक है। I'm just talking about the more important points, ठीक है। उसके लिए हमने Gantt chart की बात की, हमने कहा था what is a Gantt chart. Gantt chart basically tells के हर टास्क के, हर एक्टिविटी के अगेंस्ट कितना टाइम लग रहा है। सो यू विल हैव योर टास्क लिस्टेड ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, ऑन द राइट हैंड साइड आपके पास टाइम होगा, और टाइम के अगेंस्ट इट्स बेसिकली यू विल हैव द टाइम एक्सेस, और टाइम के अगेंस्ट बार्स बने होंगे, ठीक है। दीज बार्स विल टेल कि किस टास्क पे ज़्यादा टाइम लग रहा है, किस पे कम। यहाँ पे डिज़ाइन पे ज़्यादा लग रहा है एंड प्रोटोटाइप पे कम लग रहा है, इसी तरह प्रोडक्शन पे ज़्यादा टाइम लग रहा है। दिस इज ऑल्सो अगेन गांट चार्ट ऑफ डेल्टा जेट एयरलाइन, तो ये ज़्यादा डिटेल है और आपको बता रहा है कि हर एक्टिविटी पे कितना टाइम लग रहा है। फॉर एग्जांपल बैगेज क्लेम पे थोड़ा कम टाइम लग रहा है, पंपिंग पे ज़्यादा टाइम लगता है, और मेन कैबिन डोर पे काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है बिकॉज इसका बार काफ़ी बड़ा है, और इकॉनमी सेक्शन में थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, रिसीविंग पैसेंजर्स पे बहुत कम टाइम लग रहा है, ठीक है। प्रोजेक्ट कंट्रोल रिपोर्ट्स की हम थोड़ी बात की, देन वो गिव द डिटेल कॉस्ट ब्रेक डाउन ऑफ ईच टास्क, फंक्शनल कॉस्ट और आर समरीज देते हैं, दे ऑल्सो प्रोवाइड द रॉ मटेरियल एक्सपेंडिचर फोरकास्ट, वेरियस रिपोर्ट्स बनाते हैं, ठीक है। वेरियस रिपोर्ट्स आप मैनेजमेंट अकाउंटिंग में आपने पढ़ी होंगी, ठीक है। टाइम एनालिसिस करते हैं, वर्क स्टेटस रिपोर्ट्स, ठीक है। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमने नेटवर्क टेक्निक्स आज डिस्कस की, ठीक है। सो देर आर मेनी टू नेटवर्क टेक्निक्स विच वी टॉक अबाउट इन ऑपरेशन मैनेजमेंट। एक है CPM है, क्रिटिकल पाथ मैथड कहते हैं, CPM स्टैंड फॉर क्रिटिकल पाथ मैथड, इट वॉज डिवेलप्ड बाई ड्यूपॉन्ट फॉर केमिकल प्लांट्स। इस तरह पर्ट भी एक टेक्निक है जिसकी हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, इट वॉज डेवलप्ड बाई बूस एलन एंड हैमिल्टन विद द US नेवी फ्रॉम, सो वैन एलन हैमिल्टन एंड बूस दे वर वर्किंग फॉर द US नेवी ऑन द पोलारिस मिसाइल प्रोजेक्ट, तब उन्होंने पर्ट टेक्निक निकाली थी, ठीक है। नेटवर्क टेक्निक्स में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपने अपनी सारी एक्टिविटीज़ को लिस्ट डाउन करना है, और यू हैव टू
define the different relationships between all the activities. And at the same time, you have to also tell कि हर activity में कितना time लग रहा है, ठीक है? Because every activity is going to take a different time. तो हर activity का आपने अलग से time estimate बनाना होता है. We'll do that in future. इसकी example करेंगे. ठीक है? So these are the 6 steps involved in the CPM method. या पर ठीक है सी पी एम की हम ज़्यादा बात करते हैं. सी पी एम मैथड में 6 स्टेप्स इन्वॉल्व है. फर्स्ट वन इज डिफाइन द प्रोजेक्ट एंड प्रिपेयर द वर्क ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर. ठीक है सर, आपने बताना है आपका प्रोजेक्ट क्या है एंड यू हैव टू प्रिपेयर अ वर्क ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर. उसके बाद यू हैव टू डेवलप द डिफरेंट रिलेशनशिप बिटवीन द एक्टिविटी. ठीक है, आपके पास जब आपको पता लग गया डिफरेंट एक्टिविटीज़ कौन सी परफॉर्म होनी है, फिर उसके बीच में आपने रिलेशनशिप बताना है. ठीक है, और आपने ये बताना है कौन सी एक्टिविटी पहले आएगी कौन सी बाद में आएगी. देन यू हैव टू ड्रॉ द नेटवर्क डायग्राम ऑफ दोज एक्टिविटीज़. ठीक है, नेटवर्क डायग्राम इज नथिंग, इट्स जस्ट अ डायग्राम which shows how different activities are related to each other. So you have to assign time and cost estimates to each activity. Okay, scheme and we'll talk about that in future. Then you have to compute the longest time path through the network. Okay, so you have to time and cost estimate banana hota activity ka. Then you have to calculate the critical path. Okay, of the project. तो इन दो की एग्जांपल्स हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे. ठीक है, असाइनिंग टाइम एंड कॉस्ट एस्टिमेट्स एंड कंप्यूटिंग लॉन्गेस्ट टाइम पाथ. ठीक है, फाइनली यू हैव टू यूज़ द नेटवर्क टू हेल्प प्लान स्केड्यूल मॉनिटर एंड कंट्रोल द प्रोजेक्ट. ठीक है, सो सम क्वेश्चंस पर्ट एंड सीपीएम कैन आंसर आर व्हेन विल द एंटायर प्रोजेक्ट बी कंप्लीटेड, व्हाट आर द क्रिटिकल एक्टिविटीज. क्रिटिकल एक्टिविटीज आर दोज व्हिच आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज. इसके अलावा नॉन क्रिटिकल एक्टिविटीज होती हैं जो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती है एक प्रोजेक्ट के लिए. Then it also answers question like what is the probability that the project will be completed by a specific date. Is the project on schedule, behind schedule or ahead of schedule. It also tells questions like it also answers questions like is the money spent equal to less than or greater than the budget. Are there enough resources available to finish the project on time. If the project must be finished in a shorter time, what is the way to accomplish this at least cost. दीज एग्जाम्पल्स ऑफ नेटवर्क डायग्राम्स. इसको हमने ज़्यादा बात करनी है एक्टिविटी और नोड डायग्राम्स की. ठीक है, तो फर्स्ट डायग्राम शोज एक्टिविटी ई सबसे पहले परफॉर्म हो रही है, इट इज़ फॉलोड बाई बी एंड सी. ठीक है, आप इसको इस तरह भी कह सकते हैं दैट एक्टिविटी ए प्रिसीड्स बी एंड एक्टिविटी बी प्रिसीड्स सी. ठीक है, तो यहाँ पे एक्टिविटी ए एंड बी आर परफॉर्म फर्स्ट देन सी, एंड सी कैन नॉट हैपन बिफोर ए एंड बी आर कम्प्लीटेड. ठीक है, तो ए एंड बी प्रिसीड सी, और यहाँ पे यू कैन से दैट A precedes B and C. यानी कि A is completed first. After that, activity B and C are performed. ठीक है, so similarly these are examples जो हम discuss किए हमने. ठीक है, this is an example Milwaukee Paper Company's work breakdown structure. Basically, उन्होंने हर activity जो perform करनी है उसको उन्होंने define किया है. पहली एक्टिविटी क्या है, दूसरी एक्टिविटी क्या है, तीसरी. सो एक्टिविटी ए इज़ बिल्डिंग इंटरनल कंपोनेंट्स, बी इज़ मॉडिफाई रूम रूफ एंड फ्लोर, सी इज़ कंस्ट्रक्ट कलेक्शन स्टैक, डी इज़ पोर कंक्रीट एंड इंस्टॉल फ्रेम, ई इज़ इंस्टॉल हाई टेम्परेचर बर्नर, एफ इज़ इंस्टॉल पोल्यूशन कंट्रोल सिस्टम, जी इज़ इंस्टॉल एयर पोल्यूशन डिवाइस, एच इज़ इंस्पेक्ट एंड टेस्ट. दिस इज़ द लास्ट एक्टिविटी. और इसका फिर हमने डायग्राम भी बनाया था. ठीक है, तो हमने कहा था आप सबसे पहले ए एक्टिविटी परफॉर्म हो रही है, फिर बी परफॉर्म हो रही है, देन वी हैव सी एंड डी. उसके बाद फिर हमारे पास आ रही है ई एक्टिविटी होगी, एफ होगी, जी और एच. ठीक है, तो इन दिस डायग्राम यू कैन सी दैट एक्टिविटी ए एंड बी दे प्रीसीड एक्टिविटी डी, यानी कि डी कैन नॉट बी परफॉर्म बिफोर ए एंड बी आर कंप्लीटेड, एंड एक्टिविटी ई एंड डी इट प्रीसीड्स एक्टिविटी जी, यानी कि जी कैन नॉट बी परफॉर्म बिफोर ई एंड डी आर कंप्लीटेड, एंड एक्टिविटी एफ एंड जी दे प्रीसीड एच, यानी कि एक्टिविटी एच कैन नॉट बी परफॉर्म बिफोर एफ एंड जी आर कंप्लीटेड. This is activity on node, this is activity on not node, this is AOA diagram. ठीक है, इसको अभी हम इग्नोर कर रहे हैं. ठीक है, सो आपने नेटवर्क डायग्राम बनाने के बाद यू हैव टू परफॉर्म द क्रिटिकल पाथ एनालिसिस, जिसमें यू डिटरमिन द क्रिटिकल पाथ विच इज द लॉन्गेस्ट पाथ थ्रू द नेटवर्क, एंड द क्रिटिकल पाथ ऑल्सो इन ऑल द शॉर्टेस्ट टाइम इन विच द प्रोजेक्ट कैन बी कम्प्लीटेड. Any delay in the critical path activities delays the project. So critical path activities have no slack time. Slack time ki baat karenge. To hum
हमने ये मेन चीज़ें डिस्कस की हैं आज के लेक्चर में, एंड आई होप यू लाइक द लेक्चर. इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क और ईमेल मी, एंड थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम एंड टेक केयर.